लेके जाते हैं ना तो पानी ले लेते हैं तब इन सबको गाड़ी में पानी का दूध बोतल ले ले तो ऐसा ना क्या चल रहा है देखो उसको उसका पैर देखो इधर देखो कितना बड़ा है, इधर देखो कितना बड़ा है। उधर पहले देख लो तो वो देखो तो देखो जल्दी खड़ा हो यहाँ पे पहले यहाँ पे बहुत सारे हिरन ये क्या खाती है दीदी? ऊपर उछल के बात सुनने है ना? नजारे पानी पी अभी चलो हम लोग चलते हैं। चलो 12 सिंह हो देखो देखो बहुत सारे हैं ना। चल हे मामा हिरन बहुत देख ले चाहिए कितने को चाहिए? पीछे जंगल में बहुत तेरा थोड़ा निकाली मसला दी हाँ जी अब बाबा नहीं करे मामा लिया बस ये रास्ता भी घुमा ला नहीं अब हाई दिन का ऐसा हो रहा हो कहाँ कहाँ कुछ
पानी है बा पानी है बा देखो 2 लोग हैं, छोटे बड़े, मोटू पतलू हैं दोनों। हाँ दोनों मोटू पतलू हैं ना। देखो बैठा हुआ है। देखो वो वहाँ है, वहाँ है, एक वहाँ है, देखो एक वहाँ बैठा हुआ है। दिखाई दिया? चलो हैप्पी हैप्पी वाली कहाँ से ही आ रहा है? अजीब है खेलना है क्या हो रहा है? लड़की फोटो हो जाए सुसु लगा है। चाचू चाचू एक फोटो हो जाए क्या करेंगे पोज में लग रहा है।